नमस्ते दोस्तों, नॉलेज गोल्ड में आपका स्वागत। और स्वास्थ्य संबंधी चर्चा के अंदर होम्योपैथिक के अंदर मैं आपको 5 नुस्खे दूंगा। 5 नुस्खे बहुत प्यारे और बहुत सस्ते। नंबर 1 नुस्खा ब्रेन टॉनिक का, नंबर 2 हेयर टॉनिक का, नंबर 3 मुहासे जो होते हैं, नंबर 4 मिर्गी एपिलेप्सी और नंबर 5 पुरानी खांसी यानी कि ब्रोंकाइटिस। तो सबसे पहले मैं ब्रेन टॉनिक का नुस्खा दे रहा हूं। आप लिखिए नेट्रम्यूर 30, कालीफॉस 30, अनाकार्डियम 30, एथुजा 30। मैं दोबारा बोलता हूं, नेट्रम्यूर 30, कालीफॉस 30, अनाकार्डियम 30, एथुजा 30। यानी कि ये 3 2 5 दवाई हुई। 5 दवाइयों को 100 ml की शीशी में गोलियां भरा करके और आप होम्योपैथिक स्टोर से उसको कहो कि सब दवाओं की इक्वल क्वांटिटी डाल के और हिला के दे दे, आपकी दवा तैयार है। और आप फिर 10-10 गोली दिन के अंदर 3 दफे अथवा 4 दफे आप इस टॉनिक को जो ब्रेन का है आप 15 दिन, 1 महीना, 2 महीना ले सकते हैं। नो साइड इफेक्ट, नो बैड इफेक्ट। इससे आपका, अगर आप ऑफिस में काम करते हैं और दिन भर इधर उधर फाइलों में लिखना करना, दिमाग थक जाता है इंसान का, कंप्यूटर के सामने रहना, लैपटॉप के सामने रहना और हिसाब किताब, दिमाग थक जाता है, तो रात को कम से कम 1 खुराक तो इस टॉनिक की लेनी ही चाहिए। और दिन में अगर 3 दिन ले तो आपका दिमाग बिल्कुल प्रफुल्लित रहेगा। इसमें कोई चीज नुकसान वाली नहीं। ये लेने से एक तो आपकी याददाश्त है वो स्थिर रहेगी, कमजोर नहीं पड़ेगी, और एक आपको जो नींद के अंदर बाधा पहुंचाएगी तो वो बिल्कुल ठीक होगी। और तीसरा, जो आपके कोई मेंटली, मानसिक कारण से आपको दिमाग थक जाता है, तो ये पूरा कॉम्बिनेशन के अंदर 4-5 चीजें हैं। तो आप ब्रेन टॉनिक लेके अपने दिमाग को बिल्कुल ओके करें, और वो भी होम्योपैथिक से। नंबर 2 नुस्खा जिसको हम हेयर टॉनिक, यानी कि इन बालों का पोषण जो देती है चीजें होम्योपैथिक में, जो बालों का टॉनिक है, तो उसके सबसे पहले मैं कंटेंट से आपको बोलता हूं। फ्लोरिक एसिड 30, बेडियागा 30, लाइकोपोडियम 30, सिफ्लिनम 200, कैलकेरिया फ्लोर 30। ये इसके कंटेंट्स हैं हेयर टॉनिक के। मैं दोबारा कंटेंट्स बोलता हूं। फ्लोरिक एसिड 30, बेडियागा 30, लाइकोपोडियम 30, सिफ्लिनम 200, कैलकेरिया फ्लोर 30। यानी कि 1 2 3 4 5 दवाई हुई। तो इनको भी इसी तरह से 100 ml की शीशी के अंदर आप होम्योपैथिक स्टोर पे जाके कहो कि इन सब दवाओं की इक्वल बूंदें डाल करके और ये दवा हमको बना दो। तो ये हेयर टॉनिक आप दिन के अंदर 10-10 गोली 3 दफे ले सकते हैं, सुबह, दोपहर, रात को। और इसको 1 महीना ले सकते हैं, 15 दिन भी ले सकते हैं। इसका कोई साइड इफेक्ट नहीं, कोई बैड इफेक्ट नहीं। पहले 15 दिन लें, आपको फायदा हो, 2 5 7 दिन का गैप देके फिर ले सकते हैं, लगातार भी ले सकते हैं। ये मैंने आपको दूसरा नुस्खा दिया सिर के बालों का टॉनिक का, हेयर टॉनिक का। अब मैं आपको, जो बहन बेटियां होती है और होती है जो यौवन पे आती है अथवा अन्य कई कारणों से जिनका खान पान गर्म होता है, लहसुन इत्यादि तामसिक चीजों का खान पान होता है, तो शरीर के अंदर गर्मी बढ़ती है और फुंसियां निकल आती है चेहरे के ऊपर, जिसको देसी भाषा के अंदर मुहासे के नाम से सब परिचित हैं। तो ये बड़ी हठी है। तो एक तो इसका बाहरी प्रयोग ये होना चाहिए मुहासे का। अगर जिनके घर के अंदर क्रीम नहीं हो और सिर्फ गाय का ही दूध हो, तो सर्दी में थोड़ा दूध गर्म करके उसमें रुई का फोहा डाल के सुबह और रात को जहां मुहासे हैं वहां अगर लगाए तो इसके बराबर और कोई दवा नहीं। होना चाहिए गाय का दूध। हाँ, ये तो मैंने बाहरी प्रयोग बताया। अब आजकल पता नहीं क्या क्या प्रयोग करते हैं, उनमें क्या क्या केमिकल होते हैं। तो मुहासे ठीक होने की जगह
बढ़ते जाते हैं, तो इन चीज़ों से जहाँ तक हो बचें। तो इसकी दवाइयाँ मैं बोल चुका। हाँ, इसमें जो दवाइयाँ हैं मुहासे की, तो मैं बोल रहा हूँ, आप मेरी रिकॉर्डिंग को सुनिए। बर्बेरिस एक्वाफुलिया 30 पोटेंसी, बेप्टिशिया 30 पोटेंसी, थूजा 30 पोटेंसी, फाइटोलेका 30 पोटेंसी, 4 दवाइयाँ बर्बेरिस ए 30, बेप्टिशिया 30, थूजा 30, फाइटोलेका 30। इन चारों दवाओं का कॉम्बिनेशन आप बनवा लें 100 ml में, और दिन में 3 बार आप 1 महीना 1.5 महीना लें। और इसके साथ ही एक पीने की दवा है जिसका नाम है इचिनेशिया मदर टिंचर। इचिनेशिया मदर टिंचर एक 100 ml की शीशी ले आवें, तो इन दवाओं के साथ साथ 15-15 ड्रॉप आधे कप पानी में दिन में 3 बार लें। ये आपके मुहासों का ट्रीटमेंट हुआ। अब मैं आपको जो पाजी बीमारी है जिसको मिर्गी रोग कहा जाता है और एपिलेप्सी अधिकतर स्त्रियों को होती है, ये कोई जरूरी नहीं, पुरुषों को भी बहुत होती है। तो ये एक मानसिक बीमारी और बड़ी तकलीफ देह बीमारी, भगवान न करे किसी दुश्मन को भी हो। तो इसके अंदर एलोपैथी के अंदर प्राय इलाज नहीं है, और जो इलाज है तो रोज 1 गोली 2 गोली हमेशा ही पूरी लाइफ के लिए खानी होती है। इसमें रोगी है जो अचानक गिर जाता है, सिर हिलता है, पुतलियां फैल जाती है, ये जीभ दांतों के नीचे आ जाती है, और अपनी मुट्ठियों को इस तरह से करके और मुंह में झाग लगा करके और इस तरह से बेहोशी की हालत में आ जाता है। तो कहीं तो अपने आप ही 2-3 मिनट बाद होश में आ जाते हैं, कईयों को होश में लाने की कोशिश की जाती है। तो इससे छुटकारा पाने के लिए होम्योपैथिक के अंदर सस्ता इलाज है। और अगर कोई पेशेंट है और उसको एलोपैथिक कोई दवा दे रहे हैं, तो उस दवा को फिलहाल बंद नहीं करें, साथ में ये दवा दें। जब आपको आगे जाके मालूम हो कि होम्योपैथिक दवा से ज्यादा लाभ है, तो फिर धीरे धीरे वो अंग्रेजी गोली को कम करते हुए बंद करें। हाँ, मैंने 1-2 पेशेंट को दिया, उनको बहुत लाभ है होम्योपैथिक से। तो इसके मैं कंटेंट्स बोलता हूँ मिर्गी के रोग के। इसकी पहली दवा एप्सिथिनम 200, साइकोटा 200, कालीफोस 30, क्यूप्रमेड 30, इग्नेशिया 200, नेट्रम्यूट 30। ये इसके कंटेंट्स दोबारा बोलता हूँ, एप्सिथिनम 200, साइकोटा 200, कालीफोस 30, क्यूप्रमेड 30, इग्नेशिया 200, नेट्रम्यूट 30। ये कुल मिला के 1, 2, 3, 4, 5, 6 कंटेंट्स हुए। तो होम्योपैथिक स्टोर पे जाकर के और उसको कर दो 100 ml के अंदर, इसको कॉम्बिनेशन में आपको बना के दे दे ड्रॉप डाल करके। तो इस दवा को दिन के अंदर 3 से 4 दफा दें, 10-10 गोली चूसने के लिए दें। इसके अंदर जो दवाओं के अंदर जो दवा है कालीफोस, कालीफोस जो डिप्रेशन है जिसकी वजह से अगर मिर्गी आती है उस कारण को दूर करेगी। क्यूप्रमेट है जो अंगुलियां इस तरह ऐंठ जाती है उसको ठीक करेगी। इग्नेशिया मानसिक रोगों से, कोई किसी के प्यार के अंदर विफल होना और होना, इस तरह कई चीजें हो जाती है, उसको इग्नेशिया ठीक करेगी। और परिवार में कोई दुख शोक, इस तरह कोई व्यापार में घाटा नफा हो, इस तरह की कोई टेंशन है तो नेट्रम्यूर उसको ठीक करेगा। और भी दवाएं हैं वो भी दिमाग पे काम करती है। इसका कोई साइड इफेक्ट नहीं। ये मिर्गी का कोर्स 1 से 2 महीना 3 महीना दे सकते हैं और लाभ मिले तो इसको बंद नहीं करें, मुझसे संपर्क कर लें कि आगे क्या करना है। और इसके बाद जो मैं आपको जो नुस्खा दे रहा हूं वो है पुरानी खांसी यानी कि ब्रोंकाइटिस। पुरानी खांसी होने के बाद कफ का रंग पीला हो जाता है और खुद रोगी को ही अपने कफ की बदबू आने लगती है और कफ का जो है स्राव वो गाढ़ा हो जाता है।
और रोगी अपने आप को यूं समझ लेता है कि मुझे ट्यूबरकुलोसिस टीबी हो गई। इधर उधर डॉक्टरों के चक्कर लगाता है। डॉक्टर सीधा एक्सरे करवाते हैं, खून की जांच करवाते हैं, और एक्सरे के अंदर जब कुछ नहीं आता तो कहते हैं आपके कफ जमा हो गया है। तो कफ को सुखाने की दवा दे देते हैं। देखिए, जिस पद्धति में जो इलाज है मैं उसकी कभी बुराई नहीं करूंगा। तो वो अपने इस हिसाब से रोगी को दवाइयां देते हैं और ठीक भी होते हैं। ये नहीं कि भी नहीं ठीक होते, ठीक होते हैं। तो ये पुरानी खांसी हो जाए और आपकी जांच के अंदर अगर टीबी नहीं आती है, आपको अगर मंद बुखार नहीं है, आपको अगर कफ के अंदर खून नहीं आता, सिर्फ कफ आता है, छाती बोलती है और खांसी आती है, और सारी जांचें आपकी अगर नॉर्मल है, तो आप इन दवाओं का सहारा लें और आपकी पुरानी खांसी ठीक हो जाएगी। मैं इनके कंटेंट्स बोलता हूं। आर्स आयोड 200, ब्राइनिया 200, काली कार्ब 200, एंटिम टार्ट 200, काली मूड 30, नेट्रम सल्फ 30। में एक बार और बोलता हूं। आर्स आयोड 200, ब्राइनिया 200, काली कार्ब 200, एंटिम टार्ट 200, काली मूड 30, नेट्रम सल्फ 30। ये हो गई 1 2 3 4 5 6 दवाइयां। तो इनका भी 100 ml की शीशी में गोलियों में डलवा करके और इनको बराबर की मात्रा में डला करके दवा तैयार करवा लें और दिन में 3 बार देवें। इसमें एक चीज का ख्याल रखें कि जैसे मान लो 4 दिन दवाई दी है और 4 दिन में अगर ऐसा लगे कि आराम है, रुपए में 20%, 30-40% अगर ऐसा लगे कि आराम है, तो इस दवा को एक दिन छोड़ के आप दीजिए। इस तरह आप इस दवा को 21 दिन से ज्यादा नहीं दें। उसके बाद आपका जो भी चिकित्सक है अथवा मुझको आप पूछ लीजिए कि आगे देना है या नहीं देना। इसको लंबे समय तक नहीं देना। आपको 10 दिन दवा देने के बाद परामर्श ले लेना चाहिए। अच्छे डॉक्टर का ले लीजिए, किसी का भी ले लीजिए। होम्योपैथिक में अच्छे अच्छे डॉक्टर हैं। तो ये पुरानी खांसी की बहुत अच्छी दवा है और कफ निकल जाएगा और तबीयत अच्छी हो जाएगी। इसका प्रयोग कीजिए। दोस्तों, मैंने आज आपको 1 2 3 4 5 नुस्खे दिए हैं। वो भी ब्रेन टॉनिक का दिया और हेयर टॉनिक का दिया, मुहासे का दिया और मिर्गी का दिया और पुरानी खांसी का दिया। तो कहने को तो ये रोग बहुत छोटे हैं, लेकिन ये छोटे नहीं, ये खोटे हैं। ये परेशान करके आदमी को हिला के रख देते हैं। तो ये होम्योपैथिक से आपको कोई साइड इफेक्ट नहीं होंगे और आप ठीक होंगे। इनके अंदर कोई ऐसी कोई चीज नहीं, सिर्फ जो पुरानी खांसी का नुस्खा है उसके अंदर आप 7-7 दिन में अपने डॉक्टर से राय लेते रहें कि मैं ये ले रहा हूं, मुझको ये लाभ है, आगे मेरे को क्या करना है क्या नहीं करना। बाकी और जो नुस्खे हैं वो आप बेधड़क होके लें। दोस्तों, आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगे तो सब्सक्राइब कीजिएगा। थैंक्स।